Hello friends, welcome to Study with Harshit. Today I'm going to share with you relational data model, key, super key, candidate key and primary. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे relational data model क्या होता है, super key क्या होती है, candidate key क्या होती है और primary key क्या होती है. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं. Relational data model क्या होता है. The relational data model is a conceptual framework used to represent data in a structured manner consisting of tables that store information. Relational data model जो है एक conceptual framework है जो कि used करा जाता है represent करने के लिए data को किसमें in structured manner consisting of tables that store information. जो कि tables होती हैं वो information को store करती हैं. Keys are used to uniquely identify record within a table. Keys जो हैं used करी जाती हैं uniquely identify करने के लिए records को within a table. Keys ensure data integrity, support data retrieval and establish relationship between table. Key जो है ensure करती हैं data integrity, support करती है data retrieval और establish relationship between tables. एक relationship करती है establish tables के बीच में. The concept of super key, candidate key and primary key are central to the definition and implementation of key. इसमें main जो key है super key, candidate key and primary key है friends. Super key. A super key is a set of one or more attributes. Super key जो है set है one or more attributes का that can uniquely identify a record within a table. जो कि uniquely identify करता है record को within a table. It may include additional attributes that are not necessary for uniqueness. ये जो है it may be include ये कर सकता है additional attributes को add that are not necessary for uniqueness. A super key guarantee the uniqueness of a record, but it may not be minimal or optimal. Super key जो है guarantee करता है uniqueness of record की. Candidate key. There may be one or more attributes or a combination of attributes that uniquely identify each tuple in a relation. These attributes or combination of the attributes are called the candidate key. A candidate key in a relational database is a minimal set of attributes column that can uniquely identify each record in a table. It is a key that satisfies the uniqueness property without any redundant attribute. These attributes or combination of attributes are called candidate. ये जो होते हैं friends, one or more attributes or combination of attributes जो कि uniquely identify each tuple in a relation और इन्हीं को जो है attributes और combination को जो है कहा जाता है candidate key. Candidate key are attributes or combination of attributes that uniquely identify each tuple in a relation. Candidate key जो है attributes और combination है किसका attributes का that uniquely identify जो कि uniquely identify हो each tuple record in a relational table. They play a crucial role in maintaining data integrity and enforcing uniqueness within a table. ये जो है बहुत crucial role play करता है maintain करने के लिए data integrity और enforce करता है uniqueness within a table. A relational can have a relation can have multiple candidate key each capable of uniquely identified tuple. Candidate key can consist of one or more attributes. कैंडिडेट की जो है कंसिस्ट करती है वन और मोर एट्रीब्यूट्स को. प्राइमरी की क्या होती है. द प्राइमरी की इज ए कॉलम और सेट ऑफ कॉलम दैट यूनिकली आइडेंटिफाइज ईच रिकॉर्ड टपल इन ए टेबल. इट एंश्योर्स द यूनिकनेस एंड इंटीग्रिटी ऑफ डेटा विद इन द टेबल. ए टेबल कैन हैव ओनली वन प्राइमरी की. द प्राइमरी की मस्ट हैव ए यूनिक वैल्यू फॉर ईच रिकॉर्ड इन द टेबल. इट मस्ट हैव ए नॉन नल वैल्यू means it cannot be empty or undefined. Primary की जो है जो भी select होती है वो एक तो null value नहीं होगी उसमें और empty नहीं होती है और undefined. ये ensure करती है uniqueness और integrity of data को within table. Table में जो है only one primary की हो सकती है होती है. Primary की must have a unique value. जो primary की आप select करेंगे उसकी value जो है unique होनी चाहिए common नहीं होनी चाहिए जिससे कि वो आप प्राइमरी की इसको सेलेक्ट कर सकें ईच रिकॉर्ड इन द टेबल. द प्राइमरी की कैन बी ए सिंगल कॉलम और ए कॉम्बिनेशन ऑफ मल्टीपल कॉलम कॉल्ड एज ए
कंपोजिट प्राइमरी की। कंपोजिट प्राइमरी की किसे कहते हैं? जब सिंगल कॉलम और कॉम्बिनेशन ऑफ मल्टीपल कॉलम को सेलेक्ट करा जाता है उसको कंपोजिट प्राइमरी की कहा जाता है। द प्राइमरी की इज एसेंशियल फॉर डेटा मैनिपुलेशन ऑपरेशन सच एज अपडेटिंग डिलीटिंग एंड क्वेरिंग स्पेसिफिक रिकॉर्ड। प्राइमरी की जो है एसेंशियल है किस लिए? डेटा मैनिपुलेशन ऑपरेशंस के लिए, जैसे कि अपडेट करना हुआ, डिलीट करना हुआ, या कोई भी रिकॉर्ड को, स्पेसिफिक रिकॉर्ड को क्वेरी करना हुआ। और इट हेल्प ऑप्टिमाइज क्वेरी परफॉर्मेंस बाय प्रोवाइडिंग ए यूनिक आइडेंटिफायर फॉर क्विक एंड एफिशिएंट डेटा रिट्रीवल। यूनिकनेस की वजह से ही जो आपको डेटा सर्च करना है वो आपका क्विक आपको मिलेगा, क्योंकि वो यूनिकली आइडेंटिफाई हुआ है। इफिशियंट डेटा रिट्रीवल होती है प्राइमरी की का यूज करके। द प्राइमरी की प्लेस ए सिग्निफिकेंट रोल इन ए डेटाबेस डिजाइन नॉर्मलाइजेशन एंड एंश्योरिंग द एक्यूरेसी एंड इंटीग्रिटी ऑफ डेटा। रिलेशनल डेटा मॉडल कॉन्सेप्ट। रिलेशनल डेटा मॉडल कॉन्सेप्ट क्या होता है? टेबल्स, द रिलेशनल डेटा मॉडल ऑर्गेनाइजेस डेटा इनटू टेबल आल्सो नोन एज रिलेशन। ईच टेबल कंसिस्ट ऑफ रो एंड कॉलम। रोस को कहा जाता है टपल और कॉलम को कहा जाता है एट्रीब्यूट। टू रिप्रेजेंट एंटिटीज एंड देयर एट्रीब्यूट्स। जो हमारे रिलेशनल डेटा मॉडल होता है वो ऑर्गेनाइज करता है डेटा को इनटू टेबल, उसी को जो है रिलेशंस कहा जाता है। ईच टेबल में जो है हर एक टेबल में रो और कॉलम होते हैं जो कि रिप्रेजेंट करते हैं एंटिटीज और उनके एट्रीब्यूट्स को। अब एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं? एट्रीब्यूट्स रिप्रेजेंट द प्रॉपर्टीज और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एंटिटीज इन ए टेबल। एट्रीब्यूट्स जो होते हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं प्रॉपर्टीज और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एंटिटीज। किसमें? टेबल में। दे डिफाइन द टाइप ऑफ डेटा दैट कैन बी स्टोर्ड इन ए कॉलम। ये जो है डिफाइन करते हैं टाइप ऑफ डेटा जो कि स्टोर्ड होता है कॉलम में। रोस, टपल्स। रो को टपल्स भी कहा जाता है। रोस आल्सो कॉल्ड टपल्स रिप्रेजेंट इंडिविजुअल रिकॉर्ड इन ए टेबल। ईच रो कंटेन डेटा वैल्यू फॉर द करस्पॉन्डिंग एट्रीब्यूट्स। रिलेशनशिप डिफाइन एसोसिएशंस बिटवीन एंटिटीज इन डिफरेंट टेबल्स। दे एस्टेब्लिश कनेक्शन एंड डिपेंडेंसीज बिटवीन टेबल्स। रिलेशनशिप जो है डिफाइन करता है एसोसिएशन बिटवीन एंटिटीज। किसमें? इन डिफरेंट टेबल्स में। दे एस्टेब्लिश कनेक्शन, ये कनेक्शन एस्टेब्लिश करता है इंडिपेंडेंसीज बिटवीन टेबल्स, इसी को रिलेशनशिप कहा जाता है।